الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم بھائیو اور بہنوں ریاض الصالحین جو حدیث کی بہت ہی مشہور و معروف کتاب ہے امام نووی رحمت اللہ علیہ جو اپنے دور کے مشہور عالم دین اور بہت بڑے محدث گزرے ہیں انہوں نے بڑی عرق ریزی اور جان فشانی کے ساتھ یہ حدیث کا مجموعہ تیار کیا ہے جس میں ایمان اور عقائد کے مسائل بھی ہیں روز مرہ کام آنے والے اعمال ان کا ذکر بھی ہے جو تزکیہ نفس کا بہترین ذریعہ ہیں اس لیے ہر مسلمان بھائی اور بہن کی کوشش ہونی چاہیے کہ وہ اپنے اعمال کو قرآن و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں چیک کرے اس کو درست کرے کیونکہ ہمارا وہی عمل اللہ تعالیٰ کے پاس مقبول ہوگا جو قرآن و سنت کی تعلیمات کے مطابق ہو اگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت ہو یا آپ کے بتائے ہوئے طریقے کے برعکس کوئی کام کیا جائے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا اس لیے ہم نے کوشش کی ہے کہ ریاض الصالحین کا ترتیب کے ساتھ مطالعہ کریں اور اس کا نچوڑ اور خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش کریں تاکہ ہم اپنی زندگیوں کو حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی میزان میں چیک کر سکیں اور اس نور سے اپنی زندگیوں کو منور کر سکیں اس وقت ہم جو باب شروع کر رہے ہیں وہ ہے میانہ روی اعتدال اور توازن کی بات کہ اسلام میں ہر چیز بیلنس کے ساتھ مقرر کی گئی ہے کیونکہ اسلامی مزاج ایکسٹریمزم انتہا پسندی اور غلو کو اسلام نے پسند نہیں کیا حتیٰ کہ عبادت کے مسئلے میں بھی پسند نہیں کیا گیا کیونکہ اسلام یہ اللہ کا دین ہے اور اللہ کے دین میں توازن اعتدال اور بیلنس رکھا گیا کھانے پینے میں نماز روزے کے مسائل میں صدقہ اور خیرات ہر چیز کے اندر یہی بیلنس رکھا گیا چیک اینڈ بیلنس کا اصول ہے یہاں پر تو جو آدمی حدیث کو سمجھے وہ کبھی ایکسٹریمسٹ نہیں ہو سکتا اس کے اندر افراط اور تفریط یا غلو نہیں پیدا ہوگا اگر کسی کے اندر پیدا ہو گیا تو اس کا معنی یہ ہے کہ اس نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی سیرت کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی جیسے سورہ بقرہ کی آیت ہے امام نووی رحمۃ اللہ علیہ اپنے ذخیرۂ حدیث میں اس کتاب میں ریاض الصالحین میں ہر باب کے تحت پہلے قرآن کی آیات نقل کرتے ہیں پھر اس کے بعد احادیث تلاش کر کے لاتے ہیں تو سورہ بقرہ کی آیت 185 جس میں کہا گیا یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں کہ تمہارے ساتھ آسانی کا معاملہ کیا جائے سختی تنگی اور پریشانی کا معاملہ نہ کیا جائے سختی اور تنگی میں مبتلا کرنا اللہ کو پسند نہیں ہے اللہ چاہتے ہیں کہ آسانی کو سامنے رکھا جائے سورہ طہٰ کے اندر شروع میں ہی دیکھیے طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقی کہ ہم نے قرآن اس لیے نازل نہیں کیا کہ آپ اپنے آپ کو مصیبت میں ڈال لیں آپ کے اوپر تنگی ہو اس کی وجہ سے آپ کے لیے پریشانی ہو اس کی وجہ سے یعنی آپ کو بتایا گیا اطمینان بھی دلایا گیا سورہ کہف میں دیکھیں اور اسی طرح سے حل عطا کا حدیث الغاشیہ جس کے اندر مختلف آیات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطمینان دلایا جا رہا ہے لستا علیہم بمسیطر آپ کا کام دین کی بات پہنچا دینا ہے اگر سن لیں تو ان کا فائدہ ہوگا نہ سنیں تو آپ ذمہ دار نہیں ہیں کیونکہ آپ نے پہنچا دیا آپ کی ذمہ داری پوری ہو گئی ورنہ فلعلک باقی نفسک علی آثارہم ایسے لگتا ہے کہ آپ ان کے پیچھے لگ کر اپنے آپ کو نقصان نہ پہنچا بیٹھیں اتنی فکر مند ہوا کرتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب دیکھتے لوگ آپ کی بات کو توجہ سے نہیں سن رہے ہیں بہت سارے مشرکین عرب مذاق اور دلگی کیا کرتے تھے تو آپ کو اس سے تکلیف ہوتی تو فرمایا گیا کہ آپ کو یہ پریشانی کی ضرورت نہیں ہے آپ کا کام
पहुंचाना है, पहुंचा दिए। अगर वो कबूल नहीं कर रहे हैं, मजाक कर रहे हैं या गलत रिएक्शन का मुजाहरा कर रहे हैं, तो उसका नुकसान खुद उन्हीं को उठाना पड़ेगा। और जहां तक एतदाल की बात है, तवाजुन की बात है, इसको देखिए सही बुखारी और मुस्लिम की एक हदीस से समझिए। ये बहुत ही अथेंटिक हदीस है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गैर मौजूदगी में तीन सहाबा रिजवानुल्लाह अलैहि मजमाइन घर आते हैं और आपकी जो रूटीन है, मामूलात रोजाना के, शबो रोज के, वो मालूम करते हैं। जब उन्हें बता दिया गया तो उन तीन सहाबा ने यह ख्याल किया कि अल्लाह के नबी का तो मुकाम इतना आला और ऊंचा है, अगर आप इतनी इबादत करते हैं तो हमारी इबादत तो आपके मुकाबले में कुछ नहीं है। लिहाजा उन तीनों ने अजीब व गरीब किस्म का फैसला किया। बज़ाहिर उनकी नीयत नेक है, इरादे अच्छे हैं, मगर इबादत के अंदर भी इफरात और तफरीत को नहीं पसंद किया गया। एक ने कहा अब मैं हर दिन रोजा रखूंगा, नफिल रोजा अल्लाह को पसंद है, ताकि ज्यादा से ज्यादा सवाब कमाऊं। दूसरे ने कहा हर रात मैं जाग कर इबादत में गुजारूंगा, क्योंकि क़ियामुल लैल को अल्लाह ताला बहुत पसंद फरमाते हैं, रात की इबादत बहुत ज्यादा पसंदीदा है, मैं ये सवाब लेना चाहता हूँ। तीसरे ने कहा मैं शादी ब्याह नहीं करूंगा, ताकि इसकी जो जिम्मेदारियां हैं उससे बच बचा कर पूरा वक्त अपना मुकम्मल ये दीन के लिए लगा दूं। अब जरा देखिए तीनों की नीयत तो अच्छी थी ना, वो अल्लाह ही को राजी करना चाहते थे। रोजा इसलिए रखना चाहता था वो शख्स ताकि ज्यादा सवाब कमाए, रात की इबादत दूसरा इसलिए करना चाहता था ताकि सवाब कमाए, घर बार की मसरूफियात को छोड़कर सवाब कमाने के लिए उसने ये फैसला किया था कि मैं पूरा वक्त अल्लाह के लिए दे दूंगा। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ लाए तो आपको ये बता दिया गया। आपने क्या उनको पसंद किया, अप्रिशिएट किया कि तुम्हारी नीयत बड़ी अच्छी है और तुमने बहुत अच्छे काम का फैसला किया? नहीं, इबादत में भी इफरात और तफरीत की इजाजत नहीं दी गई। आपने लोगों को जमा किया और कहा कि देखो इन्नी लअख्शाकुम लिल्लाहि व अत्काकुम लह, मैं तुम में सबसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाला और अल्लाह का तकवा इख्तियार करने वाला हूँ, कोई मुझको बीट नहीं कर सकता, कोई मुझसे आगे नहीं जा सकता तकवा और परहेजगारी में। लाकिन्नी असूमु व उफ्तिर व उसल्ली व अरकुद व अतज़व्वजुन्निसा, लेकिन मुझे तुम देखो, मुझसे बढ़कर कौन नमूना हो सकता है तुम्हारे लिए? मैं कभी नफिल रोजा रखता हूँ, बाज़ दिन रोजे के बगैर गुजारता हूँ, हर दिन रोजा नहीं रखता मैं नफिल, और इसी तरह से रात में पूरी रात जाग कर नहीं गुजारता, रात का एक हिस्सा इबादत में गुजारता हूँ, एक हिस्सा सोकर आराम करता हूँ कि ये जिस्म का हक है, और मैंने शादी की है, मेरी फैमिली लाइफ है, मेरी बीवी बच्चे हैं। और उसके बाद आपने जो हुक्म दिया वो क्या था, फमन रगिबान सुन्नती फलैसा मिन्नी, जो मेरे इस तरीके से एराज करेगा गोया कि उसका मुझसे कोई ताल्लुक नहीं है। यानी एतदाल और तवाजुन के रास्ते को छोड़ेगा चाहे नीयत कितनी अच्छी क्यों ना हो, उसका मुझसे कोई ताल्लुक नहीं है। आपने किस तरीके से तवाजुन की जिंदगी की तरगीब दी, अब इस हदीस को आप सामने रखिए और वो सहाबाए किराम की नीयतों को भी सामने रखिए। मगर हदीस कह रही है कि नहीं, गुलू इफरात एक्सट्रीमिज्म ये पसंदीदा चीज नहीं है, हत्ता के इबादत के अंदर भी एतदाल की जरूरत है। रात का एक हिस्सा इबादत में गुजारिए और एक हिस्सा आराम करके गुजारिए कि ये जिस्म का हक है, अल्लाह ने ये मुकरर फरमाया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नमूना कायम किया। इसी तरह से हर दिन नफिल रोजे की इजाजत नहीं दी गई ताकि आपके कारोबार भी बेहतर तरीके से चल सकें, और इसी तरह से शादी ब्याह वगैरह ये सुन्नत है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, ये तरीका है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। आपकी फैमिली लाइफ थी, आपकी बेटियां थीं, आपकी नवासियां थीं जो अल्लाह ताला ने आपको अता फरमाई, तो ये सारा नमूना है हमारे लिए। और खैर और भलाई का रास्ता इसी में है, इसी को फॉलो करने में है। और अगर इसको छोड़ दे, जैसे बाज लोगों ने मुख्तलिफ नेक नामी गिरामी शख्सियतों के साथ अफसानवी बातें लगा दी हैं कि वो 40 साल तक हर दिन रोजा रखते रहे, किसी के बारे में कहा गया कि ईशा के वजू से फजर की नमाज पढ़ते रहे, यानी हर रात जाग कर गुजारते रहे। अगर आप गौर करें तो ये नेकी नहीं है, ये सवाब का काम नहीं है,
ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदा और तरीक़ नहीं है, तो गोया 40 साल तक जो खिलाफ सुन्नत जिंदगी बसर करे उसको आप वली कैसे कहेंगे, उसको इमाम कैसे कहेंगे? इमाम तो वो होता है जो नबी के तरीके पर जिंदगी बसर करे, वली वो होता है जो नबी की सुन्नत के मुताबिक जिंदगी बसर करे। इसलिए विलायत, इमामत और इस तरह के दर्जात को देखने के लिए मीज़ान कौन है, क्राइटेरिया कौन है, फ्रेम कौन है, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते ग्रामी है, उसको सामने रखना चाहिए। आपने सख्त नापसंद फरमाया कि तुम हर रात पूरी रात जाग कर इबादत करो, आपने इसको पसंद नहीं किया और आपका मामूल भी यही था कि रात का एक हिस्सा इबादत में गुजारते तो एक हिस्सा आराम फरमाया करते थे। यही आपने हिदायत दी सहाबाए किराम रिजवानुल्लाही अलैहि मजमाइन को, यही और मसाइल में भी आपका तरीका था। जैसे सही बुखारी की एक हदीस यहाँ पर नकल की गई कि इन्नद्दीन युसरुन, दीन असल में आसानी चाहता है, उसके फॉलोवर्स जो मुसलमान हैं उनके लिए सख्ती और तंगी नहीं रखी गई। नाजरीन देखते रहिए प्रोग्राम, एक मुख्तसर ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं इंशाअल्लाह। नाजरीन वक्फे से पहले हम बता रहे थे कि दीन में मियाना रवि, एतदाल और तवाजुन इसकी बहुत ज्यादा अहमियत है। कोई शख्स अपने आप पर सख्ती ना करे, कोई शख्स इफरात या तफरीत में मुबतला ना हो। गुलू को पसंद नहीं किया गया बल्कि वार्निंग दी गई कि गुलू की वजह से पहली कौम तबाह और बर्बाद हुई, इसलिए कहीं ये बीमारी, एक्सट्रीमिज्म की बीमारी तुम्हारे अंदर ना आ जाए। दीन इस्लाम एतदाल का रास्ता बताता है। खाने पीने से लेकर सोने जागने, इबादात वगैरह की जो पर्सनल जिंदगी है, इंडिविजुअल जिंदगी, इनफरादी जिंदगी और कलेक्टिव इज्तिमाई मसाइल हैं, उन सब में यही एतदाल को सामने रखा गया। आपने एक मरतबा देखा जो सही बुखारी और मुस्लिम की हदीस है, मस्जिद में एक रस्सी लटक रही थी। आपने दरियाफ्त किया छत से ये रस्सी किसने बांधी है, क्या मकसद है इसका, तो बताया गया फलां साहिबा हैं और वो रात में तवील क़याम करती हैं और जब कभी थकान महसूस हो या नींद का गलबा हो तो वे रस्सी का सहारा लेती हैं ताकि नींद का गलबा ना होने पाए और अपनी इबादत जारी रहे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला ऐसी इबादत से मुस्तग़नी है, ये इबादत पसंदीदा नहीं है, बल्कि जब तक तुम अपने अंदर तवानाई महसूस करो, रग़बत और शौक़ हो और उस पर अमल कर सकते हो, इबादत करो, जब नींद का गलबा हो जाओ और सो जाओ, क्योंकि इस तरह ज़बरदस्ती की इबादत ये अल्लाह ताला को नापसंदीदा है। आपने देखा एक सहाबी को, वो गुजर रहे थे और लोग साया किए हुए थे, कहा क्या बात है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि इन्होंने सवारी पर न बैठने की नज़र की हुई है, इसलिए पैदल चल रहे हैं, अब चल नहीं सकते तो ये मुसीबत पड़ी हुई है। आपने कहा अल्लाह ताला ऐसी नज़र से मुस्तग़नी है, क्यों आप अपने आप को तकलीफ में डाले हुए हैं, कहा कि उसको बोलो कि वो सवार हो जाए। इसी तरह से एक को देखा आपने, लोग साया किए हुए हैं, पूछा क्या माजरा है, तो बताया गया कि सफ़र की हालत में चूंकि रोजे से हैं, धूप तेज है, अब तंग पड़े हुए हैं। तो आपने फरमाया लैसा मिनल बिर्रि अस्सौमु फिस्सफर, ये कोई तकवे की अलामत नहीं है कि सफर में तुम रोजा रखो, खुद भी परेशान दूसरों को भी परेशानी में डाले हो। जब अल्लाह ने इजाजत दी है तो फिर आपको रोजा रखने की क्या जरूरत पड़ गई सफर में, और वो भी इतनी सख्त धूप में, जब खुद अपने आप को मुसीबत में डाल रहे हो, न सिर्फ खुद अपने आप को बल्कि साथियों को भी परेशान कर रखा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी इस अदा को पसंद नहीं फरमाया। अब देखिए जाहिरी तौर पर इन लोगों की जो इबादतें नापसंदीदा करार दे दी गईं, हालांकि जाहिरी तौर पर तो अच्छी इबादत थी, रोज़ा रखना, अल्लाह को राज़ी करने के लिए तकलीफ़ उठाना, सब चीज़ें अच्छी हैं, मगर वो एतदाल का रास्ता अगर छोड़ दोगे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को छोड़ दोगे तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। जैसे सही मुस्लिम की एक हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पूरी की पूरी इसी के अतराफ़ घूम रही है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू, आपके जुमा के खुतबात क्या बहुत लंबे हुआ करते थे, हालांकि आपसे बढ़कर खतीब, आपसे बढ़कर कोई बलीग, आपसे बढ़कर कोई अदीब नहीं था अरब दुनिया के अंदर, मगर इसके बावजूद
आपका अंदाज क्या हुआ करता था, जबकि आपकी गुफ्तगू बल्कि आपके एक एक लफ्ज को सहाबाए किराम तवज्जो के साथ सुना करते थे। मगर इतने शौक और रगबत के बावजूद आपका खुतबा भी और आपकी नमाज भी वही एतदाल के उसूल पर कायम रहती थी कि फरमाया गया फकानत सलातु कसदन व खुतबतु कसदन, कि आपकी नमाज भी मुतवस्सित दर्जे की होती और आपका खुतबा भी मुतवस्सित दर्जे का हुआ करता था। यानी बहुत तवील खुतबा नहीं दिया करते थे कि लोग मेरे अल्फाज को शौक और जज्बे से सुन रहे हैं, नहीं, एतदाल मुतवस्सित दर्जे का खुतबा। और इसी तरह से आपकी जो नमाज होती, अब आपसे बढ़कर खुशू और खुजू किस में आ सकता है, सहाबाए किराम से बढ़कर ये शौक किस में पैदा हो सकता है। नमाज वो भी मुतवस्सित दर्जे की हुआ करती थी कि सहाबाए किराम को बहुत ज्यादा शौक है, दिलचस्पी से वो आपकी गुफ्तगू सुन रहे हैं, इसलिए आप तवील खुतबा नहीं दिया करते थे। इसी तरह से सहाबाए किराम में शौक अमल है और आपके पीछे नमाज पढ़ने को शर्फ और इज्जत समझते हैं, तो आप तवील नमाज पढ़ाते नहीं, उसमें भी आप एतदाल तवाजुन और उसमें भी मुतवस्सित दर्जे की नमाज पढ़ाया करते थे। आप जब तन्हाई में नमाज पढ़ते तो आपकी नमाज खास तौर पर सलातुल लैल वो बहुत तवील हुआ करती थी, बड़े इत्मीनान से रुकू, बड़े इत्मीनान से उसमें सजदे हुआ करते थे। मगर जब जमात के लिए आप तशरीफ लाते मुतवस्सित दर्जे की, और आप हिदायत भी दिया करते थे, जैसे एक सहाबी तवील नमाज पढ़ाया करते थे, तवील किरात फरमाया करते थे, आपने पसंद नहीं किया उसको, आपने उनको ताकीद फरमाई कि तुम नमाज पढ़ाओ तो मुतवस्सित दर्जे की नमाज पढ़ाओ, एतदाल के साथ नमाज पढ़ाओ, क्योंकि पीछे ठहरने वालों में हो सकता है कोई कमजोर हो, कोई जयीफ हो, कोई जरूरतमंद हो, तुम उन सब के लिए परेशानी का सबब बन रहे हो। हाँ, तन्हाई की नमाज आपकी अपनी है, नफिल नमाज पढ़ें, जितनी चाहे तवील करके पढ़ें, लेकिन जब जमात के साथ तो उसमें भी आपने इसी तवाजुन को बरकरार रखने का हुक्म दिया, इसी एतदाल को बरकरार रखने का हुक्म दिया। और जब जुमा का खुतबा होता तब भी आप इसी का एहतमाम फरमाया करते थे, ताकि सहाबाए किराम के लिए कोई चीज ज्यादा बोझल ना बन जाए, कोई परेशानी की बात ना बन जाए। और एक सहाबी रजी अल्लाह ताला अन्हु, उन्होंने रात की इबादत, दिन के रोजे, इसको अपना मामूल बनाए रखा था अपनी जाती जिंदगी में, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी इस अदा को पसंद नहीं फरमाया। दो आदमियों के दरमियान जो भाईचारगी करवाई, उसमें एक अबू दर्दा और हजरत सलमान रजी अल्लाह ताला अन्हुमा भी थे। एक मौके पर देखा गया कि हजरत अबू दर्दा बहुत ज्यादा इबादत वगैरह के अंदर मसरूफ रहते हैं, बाद में पता चला कि वो रात रात क़याम कर रहे हैं और ज्यादा से ज्यादा कसरत के साथ नवाफिल का अहतमाम कर रहे हैं, नफिल रोजों का। तो फिर क्या हुआ, उनके जो दूसरे भाई थे, यानी ये भाईचारगी जो करवाई गई थी दीन की बुनियाद पर, उन्होंने एक दिन उनके साथ घर में गुजारा और उनको पाबंद करते रहे। जब वो रात हुई और रात की इबादत करना चाहा तो उन्होंने कहा कि नहीं, पहले सो जाओ, ये तुम्हारे जिस्म का हक है, और रात का एक हिस्सा जागो ताकि इबादत करो, नफिल क़ियामुल लैल वगैरह, पूरी रात नहीं। दिन हुआ तो कहा पहले खाना खाओ, ऐसे नहीं है कि हर दिन रोजा रखो। और जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ये बात बताई गई तो आपने इसको पसंद फरमाया और आपने कहा तुम्हारे जिस्म का तुम पर हक है, तुम्हारी बीवी का तुम पर हक है, और दीगर चीजों का हक अल्लाह ताला ने मुकरर किया है। फआती कुल्ला जी हक्किन हक्कहू, अकलमंदी ये है कि तमाम हकदारों को उसका हक दिया जाए। अब आप तवील क़याम करेंगे पूरी रात जागकर, तो जिस्म का हक आपने नहीं अदा किया, या आपने अपने जिस्म के साथ ज्यादती की। इसी तरह से आपकी बीवी है, बीवी के लिए शौहर है, दोनों का एक दूसरे पर हक है, उनकी जिम्मेदारियां हैं, उनकी ड्यूटीज हैं, अगर कोई इफरात और तफरीत का शिकार हो जाए तो दूसरों की हक तलफी होगी। अगर एक औरत रात रात भर जाग कर इबादत कर रही है, कुरान मजीद की तिलावत कर रही है, बावजूद इसके कि कुरान मजीद की तिलावत बाईस सआदत और रहमत है, मगर बेएतदाली की जो तिलावत है, जिसकी वजह से शौहर को डिस्टर्ब हो, जिसकी वजह से और दीगर जो जिम्मेदारियां हैं वो मुतासिर हों, तो इसको भी नहीं पसंद किया गया। जिक्र व अस्कार इसकी अहमियत है, मगर वो भी एतदाल में रहकर।
नवाफिल की अहमियत, मगर वो भी एतदाल में रहकर। भाइयों को भी ये उसूल समझना चाहिए, बहनों को भी ये उसूल अच्छी तरह से समझना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो हमारी बेएतदाली की वजह से शौहर पर जुल्म हो बीवी की तरफ से, या बीवी पर जुल्म हो शौहर की तरफ से। हर चीज की जो जिम्मेदारियां हैं वो एतदाल में रहते हुए, हत्ता के खाने पीने के मसले में इस्लाम ने एतदाल का सबक पढ़ाया है कि आप खाएं तो एतदाल के साथ, पिए एतदाल के साथ। इसमें भी इसको पसंद नहीं किया गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सफर पर चलते थे तो आप अपने साथ जो सहाबाए किराम हैं सबका ख्याल रखते थे। कहीं ऐसा ना हो कि एक तंदुरुस्त तवाना ताकतवर तेज तेज चलता चला जाए और जो लोग इतने फिट ना हो जिस्मानी तौर पर, उनके लिए उलझन पैदा हो, उनके लिए मसाइल पैदा हो। आपने इस अदा को भी पसंद नहीं फरमाया। हत्ता के बाज मौकों पर अगर तेज मर्द चल रहे हैं उसकी वजह से खवातीन को तकलीफ हो रही है, आपने उसको भी पसंद नहीं फरमाया कि नहीं, सबका ख्याल रखते हुए रास्ता तय करना है, सबका ख्याल रखते हुए सफर तय करना है। देखिए कहां कहां पर यह सबक पढ़ाया जा रहा है, किस किस तरीके से यह सबक पढ़ाया जा रहा है। एक मौके पर एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवील किरात शुरू कर दिए नमाज के अंदर। पीछे जो सहाबा थे उनमें से कोई जो दिन भर काम काज करके थके हुए थे, खास तौर पर मेहनत मजदूरी करने वाले, लेबर जॉब करने वाले, उनके लिए ये तवील किरात बड़ी शाख गुजरी। तो उन्होंने ये किया कि नमाज तोड़ दी और नमाज तोड़कर अलग से अपनी नमाज पढ़ी और चले गए, जमात तोड़ दी। अब जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी इत्तला मिली तो आपने किस सहाबी को गिरफ्त में लिया जिन्होंने नमाज छोड़ी, नमाज तोड़ी और अलग से नमाज पढ़ी? उनको आपने कुछ नहीं कहा, बल्कि आपने अपने खास सहाबी जो नमाज पढ़ा रहे थे आपने उनकी गिरफ्त की। अफत्तानुन अंता या माज, ए माज तुम लोगों को फितने में मुब्तला कर रहे हो, क्यों ऐसी नमाज पढ़ा रहे हो जिसकी वजह से यह हरकत करनी पड़ी उसको? आपने इमाम को समझाया, उनको दुरुस्त किया कि तुम्हारी वजह से, तुम्हारी तवील किरात की वजह से दूसरों को डिस्टर्ब हुआ और यह हरकत उसको करनी पड़ी। तो यह सारा जो बाब है मियाना रवी का, एतदाल का, तो यह सब बाब हमें क्या बता रहा है? इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी मशहूर किताब रियाजुस सालिहीन में यह अहादीस जमा करके हमें यह पैगाम दिया है कि बेहतरीन उम्मत के लिए, बेहतरीन बामल मुसलमानों के लिए, बामल मुत्तकियाना जिंदगी बसर करने वालों के लिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हमेशा सामने होना चाहिए। अल्लाह ताला समझने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا